जय श्री राम भाइयों। तो हार्वेस्टर चल रही है और इसमें देखने वाली बात यह है भाइयों कि 3 काम कर रही है ये भी, ठीक है। गेहूँ काट रही है, थ्रेसिंग कर रही है और भूसा भी बना रही है। लेकिन इसमें ट्रैक्टर माउंट है भाइयों, ठीक है। ये मशीन जो है ट्रैक्टर माउंट हार्वेस्टर है, ठीक। देख सकते हैं अपन स्वराज का 963 इस पर चल रहा है और किल कंपनी की मशीन है भाइयों, डबल रोटर में, ठीक है। साथ में पीछे भूसा भी बन रहा है। देख सकते हैं अपन 10 फीट का कटर लग रहा है। पूछेंगे भाई से कितने फीट का कटर है, ठीक है। थोड़ा सा मॉइस्चर है, गीला है ना। स्वराज कंपनी का ट्रैक्टर है भाइयों, 963 65 HP ट्रैक्टर। कील की 588 19 मॉडल है और तीनों काम एक साथ करती है भाइयों, ठीक। बनावट कुछ अलग टाइप की लग रही है। भूसा भी साथ में।
लिखते हैं? मेरा नाम वासुदेव है, हाँ, पटना रहता हूँ। अच्छा। कैसे क्या है मशीन का परफॉर्मेंस भाई साहब? अच्छा है। बढ़िया है। सिस्टम है तो रिवर्स देने में दिक्कत आती होगी, ब्रेक आदत में हो गई, प्रैक्टिस हो जाती है। एक बीघा काटने में कितना टाइम लेती है? 1.5 से 2 घंटा। 1.5 से 2 घंटे। सूखे तो वो ना, हाँ, 1 घंटे में काट दें। अच्छा अच्छा। आराम से चलाओ उसका फायदा है। अच्छा अच्छा। ये अनाज के टैंक की कैपेसिटी कितनी है? क्या? अनाज के टैंक की कैपेसिटी कितनी है? ये 8 कुंटल। 8। आगे चला दे आगे। गेहूँ थोड़ा सा पानी में आ गया है भाइयों। ठीक है भाइयों, जैसे वीडियो लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दो। जय श्री राम।